दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आरएम टेक्निकल ब्लॉग में सभी व्यूअर्स भाई को स्वागत है। और कैसे हैं दोस्तों आप सब? उम्मीद है कि दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों आप भी भगवान की कृपा से, अल्लाह की कृपा से, हनुमान जी की कृपा से सभी लोग तो बहुत अच्छे होंगे। और आज का दिन दोस्तों मंगल हो, आप आपका स्वस्थ तबीयत स्वस्थ रहो, काम में व्यस्त रहो दोस्तों। इसके बाद देखिए दोस्तों, आज एक नया फल, नया सलूशन, नया तरीका के मैं जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। आइए दोस्तों, ये देखिए हमारा ये DTH है, ये भी 2028 का है दोस्तों। और अभी टीवी भी चालू है दोस्तों। देखिए और टीवी चालू तो है दोस्तों, लेकिन इसमें दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है। देखिए क्यों के लिए साउंड नहीं आ रहा है तो मैं दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, ये वॉल्यूम को देखिए दोस्तों, ये वॉल्यूम भी देखिए, वॉल्यूम भी 96 कर दिया दोस्तों, फिर भी नहीं आ रहा है। तो नहीं आने के बाद भी मैं अभी जो बैक साइड लगाया हूँ एवी कार्ड, देखिए दोस्तों मेरा टीवी का जो ऑडियो क्लिप आ रहा है, देखिए टच करने से देखिए दोस्तों ऑडियो क्लिप आ रहा है। तो अभी दोस्तों मैं वहाँ पे वोल्टेज चेक कर दूंगा कि देखिए दोस्तों ये नेगेटिव है। पहले उसका वोल्टेज तो पहले चेक करना पड़ेगा। देखिए मीटर है दोस्तों, इसमें देखिए 3.3 वोल्ट, 3.3 वोल्ट। उसके बाद देखिए दोस्तों ये 15 वोल्ट आना चाहिए। देखिए 15 वोल्ट भी आ रहा है। और ये वाला जो 15 वोल्ट ही हमारा ऑडियो सेक्शन का है दोस्तों। और ये वाला देखिए 21 वोल्ट जो LNB छतरी के पास जाता है। और दूसरा वाला पॉइंट देखिए ग्राउंड है, और उसके बाद एक 5 वोल्ट है। देखिए ये 5 वोल्ट हमारा मॉड्यूल, RF मॉड्यूल बोलते हैं। देखिए अभी तो आजकल ज़माना तो ख़त्म हो गया दोस्तों। ये मॉड्यूल वहाँ पे IFT एक ट्रांसफार्मर लगता है, और वहाँ पे एक ट्रांजिस्टर है, और ये RF का तो ज़माना चला गया दोस्तों। तो आइए दोस्तों, हमें ये जो 4558 IC की पिन के बारे में हमें अभी चेक करेंगे। तो दोस्तों 4558 IC की पिन नंबर 8 में दोस्तों कम से कम 10, 12, 15 वोल्ट आना चाहिए। क्यों के लिए 15 वोल्ट जो उसी का है दोस्तों, ये देखिए ये हमारा 8 नंबर पिन है, और वहाँ पे 1.6 वोल्ट आ रहा है। देखिए कितना वोल्ट आ रहा है, 1.6 आ रहा है। देखिए 1.6, 163 वोल्ट आ रहा है। तो इसीलिए दोस्तों ये ऑडियो नहीं आ रहा है। तो मैं अभी एक देखिए दोस्तों एक तरीका बनाऊंगा। क्यों के लिए ये जो 4558 IC की पिन नंबर 8 में वोल्टेज दे के पहले मैं उसका देखिए चेक करूंगा। तो देखिए दोस्तों मेरा ये जो DTH में भी देखिए, DTH में भी 100 ये फुल वोल्टेज दे दिया है। और टीवी का भी फुल वोल्टेज है। ये वोल्टेज भर रहा हूँ दोस्तों, सॉरी वॉल्यूम दे रहा हूँ। तो मैं अभी देखिए एक छोटा सा वायर लेके देखिए दोस्तों, ये जो 15 वायर वाला है दोस्तों। देखिए मैं एक ही हाथ में मोबाइल पकड़ के दोस्तों, एक ही हाथ में मैं काम कर रहा हूँ, इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। देखिए दोस्तों, और अभी ये जो 15 वोल्ट का है दोस्तों, एक वायर लगाऊंगा, ये छोटा सा वायर देखिए वहाँ पे ये 3.3 वोल्ट ग्राउंड, 15 वोल्ट, 22 वोल्ट ये आता है, ऐसा आता है। तो मैं अभी देखिए उसको लगाऊंगा ये पॉइंट में। ये 15 वोल्ट का है दोस्तों। देखिए मैं पहले चेक करके भी दिखाऊंगा दोस्तों, ऐसे नहीं।
कि आपको पहले ये चेक करके भी दिखाने वाला हूँ। देखिए ये पॉइंट जो है ना, जिस पॉइंट में मैं लगाया हूँ, इसमें 15 वोल्ट आ रहा है कि नहीं है। देखिए दोस्तों 15 वोल्ट आ रहा है। तो दोस्तों मैं अभी उसका जो आता है दोस्तों, ये 4558 IC की एक छोटी सी देखिए सुई लेके आया हूँ। देखिए और इस पॉइंट को दोस्तों देखिए ये पिन नंबर 8 में टच करूँगा। देखिए दोस्तों पिन नंबर 8 में ऐसी सही है तो दोस्तों साउंड आएगा, वो ख़राब है तो दोस्तों ये साउंड नहीं आएगा। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों फुल साउंड आ गया। देखिए दोस्तों ये मेरा लाइव वीडियो है। देखिए दोस्तों ऐसे आप दोस्तों नया सॉल्यूशन नया जानकारी के साथ दोस्तों आपके नया लेता रहूँगा दोस्तों। देखिए दोस्तों अभी खोल दिया। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों अभी खोल दिया, साउंड बंद हो गया। देखिए दोस्तों ऐसे एक DTH में वोल्टेज कैसे बाईपास करना है, इसके बारे में मैं आपको टोटल जानकारी दे दिया हूं दोस्तों। और ऐसे मेरे वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और बेल बटन को दबा दीजिए दोस्तों। ये बेल बटन को दबाने से दोस्तों मैं जो वीडियो भी मेरे चैनल में अपलोड करूंगा दोस्तों आपका पास पहुंच जाएगा। और कमेंट करो दोस्तों। ऐसे मेरा वीडियो अभी कंटिन्यू रहेगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। ये साउंड देखिए नहीं आया तो कैसे ये बाईपास करना है, इसके बारे में मैं सब टोटल जानकारी दे दिया हूँ। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें दोस्तों। और कुछ गलती है तो दोस्तों मेरे को छोटा भाई समझ के माफ़ कर देना है दोस्तों। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। थैंक यू दोस्तों।